ਸੋ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਬੇਸਿਕਸ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਟੋਪਿਕ ਹੈਗਾ ਸਾਡਾ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ। ਸੋ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਹੈ ਕੀ ਆ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਯੂਨਿਟ ਕੀ ਆ, ਇਹਦਾ ਮੈਥਮੈਟੀਕਲ ਟਰਮ, ਇਹਦੇ ਮੈਥਮੈਟੀਕਲ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਰੀਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹਦੇ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਸਮਝਾਂਗੇ ਕਿ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਹੁੰਦੀ ਕੀ ਆ ਅਤੇ ਕਿਹੜੀ ਰੁਕਾਵਟ ਆ ਜਿਹੜੀ ਫਲੋ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਨੂੰ ਦਿੰਦੀ ਆ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਸਮਝਾਂਗੇ ਇਸ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਆ ਕਿ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਔਫਰਡ ਟੂ ਦਾ ਫਲੋ ਆਫ ਫਰੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਔਰ ਕਰੰਟ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੇ ਹੁਣੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹਟੇ ਹਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਰੰਟ। ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਰੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਫਲੋ ਆਫ ਫਰੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਵਿਦ ਇਨ ਅ ਸਰਕਟ, ਉਹ ਕੀ ਸੀਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਰੰਟ ਸੀਗਾ। ਹੁਣ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਰੰਟ ਜਦੋਂ ਮੂਵ ਕਰਦਾ ਆ, ਮਤਲਬ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਜਦੋਂ ਫਲੋ ਕਰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਰੁਕਾਵਟ ਆ ਰਹੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਇਹ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਕਿੱਥੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਕਿੱਦਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਮਝਾਂਗੇ ਆਪਾਂ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਰਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕੋਪਰ ਵਾਇਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਮਟੀਰੀਅਲ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਜੋ ਕਰੰਟ ਫਲੋ ਕਰਦਾ ਆ, ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ ਉਹ ਜੋ ਮਟੀਰੀਅਲ ਆ ਮੇਰਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਪਰ ਹੀ ਲੈਂਦੇ, ਕੋਪਰ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਆ, ਹੁਣ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਆ, ਆਪਾਂ ਜੋ ਮਟੀਰੀਅਲ ਮੈਂ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਾਂ, ਮਟੀਰੀਅਲ ਹੈ ਕੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਐਲੀਮੈਂਟ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਐਲੀਮੈਂਟ ਕੀ ਆ, ਐਲੀਮੈਂਟ ਕੀ ਆ, ਐਲੀਮੈਂਟ ਬਣਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਆ, ਆਪਾਂ ਇਹ ਅਜ਼ਿਊਮ ਕਰਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਐਲੀਮੈਂਟ ਆ ਉਹ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਪੋਰਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰਕੇ ਆਪਸ 'ਚ ਪਾਉਂਦਾ। ਐਟਮਸ ਕੀ ਆ, ਐਟਮ ਕੀ ਆ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਈਕਰੋ ਮਾਈਕਰੋ ਪੋਰਸ਼ਨ ਆ ਉਸ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦਾ, ਉਸ ਐਲੀਮੈਂਟ ਦਾ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਉਹ ਮਾਈਕਰੋ ਪੋਰਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਉਹ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਐਲੀਮੈਂਟ ਬਣਦਾ ਪਿਆ ਆ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਉਹ ਐਲੀਮੈਂਟ ਅੰਦਰ ਕੀ ਆ, ਐਟਮਸ ਹੀ ਆ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਅਬੰਡਸ ਉਹ ਐਟਮਸ ਆ, ਹਰ ਇੱਕ ਐਟਮਸ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਇੱਕ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਆ, ਇੱਕ ਫਰੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਆ। ਠੀਕ ਆ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਉਹ 'ਤੇ ਕੀ ਆ ਵੋਲਟੇਜ ਡਿਫਰੈਂਸ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਖਿਆ, ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ 'ਚ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਆ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ 'ਚ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਵੈਨ ਵੋਲਟੇਜ, ਵੈਨ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਿਫਰੈਂਸ, ਮਤਲਬ ਵੋਲਟੇਜ ਜਦੋਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਕੰਡਕਟਰ ਦੇ ਅਬਾਊਟ, ਕੰਡਕਟਰ ਕੀ ਆ, ਵਾਇਰ, ਕੋਪਰ ਵਾਇਰ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਅਬਾਊਟ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਿਫਰੈਂਸ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਬੈਟਰੀ ਉਹਦੇ ਅਕਰੋਸ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਫਰੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਆ ਉਹ ਚੱਲਣੇ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਏ। ਠੀਕ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਰੰਟ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹਟੇ ਹਾਂ, ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਕਰੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਉਹੀ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਬੈਟਰੀ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਕੀਤੀ ਆ ਤਾਂ ਫਰੀ ਜਿਹੜਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਆ ਉਹਦੇ ਵਾਇਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਆ ਉਹ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ, ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ, ਫਰੋਮ ਨੈਗੇਟਿਵ ਟੂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੂਵ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਿਫਰੈਂਸ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਕੰਡਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਫਰੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਸੀਗੇ ਉਹ ਮੂਵ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਾ, ਉਹ ਮੂਵ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਫੋਰਸ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਉਸ ਫਰੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਨੂੰ ਉਸ ਐਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਦੇ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਨੇ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਆ ਤਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਕੋਈ ਫੋਰਸ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ, ਉਹ ਬਾਹਰੋਂ ਜਿਹੜੀ ਫੋਰਸ ਅਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਪਏ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਿਫਰੈਂਸ, ਬੈਟਰੀ, ਵੋਲਟੇਜ, ਜੋ ਵੀ ਅਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆਪਾਂ, ਉਹ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਉਹ ਫੋਰਸ ਉੱਥੋਂ ਮਿਲਦੀ ਪਈ ਆ। ਸੋ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਤਾ, ਫਰੀ ਕਰਤਾ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕੀ ਸਰਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਫਲੋ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਗਲੀ ਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਵਾਈਲ ਮੂਵਿੰਗ ਥਰੂ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੀਜ਼ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ, ਇਹ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਕੋਲਾਈਡ ਵਿਦ ਅਦਰ ਐਟਮਸ ਐਂਡ ਮੋਲੀਕਿਊਲਸ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਜੋ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਟਮਸ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਐਨਰਜੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਸਾਰੀ ਐਨਰਜੀ ਫਰੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲੈਂਸ ਸ਼ੈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਗਲ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਆ ਉਹਨੂੰ ਫਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ, ਕੁਛ ਐਟਮਸ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਸੋ ਜੋ ਵੀ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਦਾ ਫਲੋ ਆ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਉਹ ਐਟਮਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਜੋ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਨੇ, ਇਹ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਉਹ ਐਟਮਸ ਹੀ ਉਸਦੇ ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਫਲੋ ਕਰਦੇ ਪਏ ਉਹਨੂੰ ਰੁਕਾਵਟ ਪੈਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪੈਦਾ, ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਰੁਕਾਵਟ ਪੈਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਫਲੋ ਨੂੰ ਰੋਕ ਰਹੇ ਆ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਉਸ ਜਿਹੜੀ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਰੁਕਾਵਟ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਐਟਮ ਉਸ ਫਲੋ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਸ ਦੇ ਫਲੋ ਨੂੰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ, ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਸੋ ਉਹ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਡਿਨੋਟ ਕਰਨਾ ਆ ਕੈਪੀਟਲ ਆਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਉਸ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਨੂੰ ਵੈਸੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਟਰਨਲ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਆ।
ठीक है जी। इस करके आपां नूं इंटरनल रेजिस्टेंस कहिंदे आ। एक हुंदी है एक्सटरनल रेजिस्टेंस। एक्सटरनल रेजिस्टेंस वह हुंदी आ जदों मैं नाल कोई बल्ब अटैच करता, नाल कोई फैन अटैच कर दिता, जदों उहदे विचों उह करंट पास हुंदा आ, ठीक है जी। हुण उह जिहड़ा बाहरों जिहड़ी रेजिस्टेंस आपां आप लोड उहदे विच अपलाई कर रहे हैं, उस वायर के अंदर आप लोड अपलाई कर रहे हैं, वह की है एक्सटरनल रेजिस्टेंस। उहनूं आपां एक्सटरनल रेजिस्टेंस कहिंदे आ। एक रेजिस्टेंस हुंदी है जिहड़ी वायर के अंदर ही पैदा हुंदी आ, उहनूं कहिंदे इंटरनल रेजिस्टेंस। इत्थे मैं जिहड़ी गल कर रहा उह इंटरनल रेजिस्टेंस की गल कर रहा, ठीक है जी। सो ये यूनिट की है ओम, ठीक है जी, जो आप हुण तक पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है जी। सो नैक्सट देखते हैं, नैक्सट की है साडा नैक्सट पॉइंट इज लॉज ऑफ रेजिस्टेंस। आप पिछे पढ़ते आ रहे हैं कि लॉज की आ रेजिस्टेंस के, बहुत बारी पढ़िया आ, ठीक है जी। हुण इहदे विच आपां डीपली समझना है कि लॉ कहना की चाहते आ, कहिंदे की पए आ, ते उस मुताबिक आपां टेस्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, ठीक है। वो बारे आप समझेंगे कुछ। सो ये पहला पॉइंट है रेजिस्टेंस की है डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू इट्स लेंथ। यद मतलब की है डायरेक्टली प्रोपोर्शन का मतलब यह होंगे कि जो जी कोई भी वैल्यू आ, जिदा रेजिस्टेंस की वैल्यू गल करते, वो वैल्यू इनक्रीज़ करेगी जदों लेंथ की वैल्यू भी इनक्रीज़ होगी। रेजिस्टेंस की वैल्यू भी जो उन्नी देर तक वही जाऊगी जिनी देर तक वो लेंथ, ठीक है जी। ऑब्वियस आ, हुण तुसीं देखिया होगा एक कंडक्टर आ, एक एक साडे कोल आपां मन के चलते मोटर आ, मोटर के अंदर कि वाइंडिंग हुंदी है, कॉपर वाइंडिंग आ। हुण जिन्नी उहदी लेंथ ज़्यादा होगी वाइंडिंग की, उन्ना ही जो इलैक्ट्रॉन्स आ, ठीक है जी, उहनां नूं ट्रैवल करना पएगा। जिन्ना ज़्यादा ट्रैवल करूँगे उन्ना ही जिहड़े उहदे अंदरले एटम्स आ उह रेजिस्टेंस पैदा करूँगे। जिन्नी जिन्नी जिन्ना डिस्टेंस कवर करूँगे उन्नी रेजिस्टेंस वध पैदा करूँगे, वो फ्लो उन्ना ही ज़्यादा रुकावट आऊगी वो फ्लो, ठीक है जी। सो आप कह सकते हैं, आप जे मैं मेयर भी करना हो तो आप मेयर भी कर सकते हैं। एक लेंथ लवेंगे, ठीक है जी, लेंथ लवेंगे, एक लेंथ की आप एक ले लें, एक मीटर की लेंथ लें, एक लेंथ लेने, सेम डायमीटर होना चाहिए, पर डायमीटर सेम होना चाहिए है, क्रॉस सैक्शन एरिया, ठीक है जी, सेम होना चाहिए है। सो एक वायर होल लूँगा, उन्होंने मैं 2 मीटर ले लेना है, तो मैं चैक करूँगा कि वायर वन जी 1 मीटर लेंथ आ उसकी रेजिस्टेंस कुछ आ रही है, तो जी 2 मीटर आ उसकी रेजिस्टेंस कुछ आ रही है। क्यों? क्योंकि वो जिहड़ा करंट फ्लो कर रहा है उसनू लार्ज डिस्टेंस ट्रैवल करना पै रहा, जिहदे करके रेजिस्टेंस की वैल्यू इनक्रीज़ हो गई है, बेशर्ते वो दोहां दा क्रॉस सैक्शन एरिया सेम होना चाहिए, ठीक है जी। सो सैकेंड थिंग देखते हैं, सैकेंड लॉ की कहता पाया है, रेजिस्टेंस इज़ इनवर्सली प्रपोर्शनल टू इट्स एरिया। इनवर्सली का मतलब की हुंदा आ, इनवर्सली का मतलब हुंदा आ, आपां इत्थे लिखते हैं कैपिटल आर, ठीक है जी, वन अपॉन ए मतलब की है, ए का मतलब कि इनवर्सली। इनवर्सली का मतलब की आ, जदों क्रोसैक्शन एरिया ज़्यादा होगा, जदों क्रोसैक्शन एरिया की हुंदा आ, क्रोसैक्शन की आ। हुण जे मैं वायर का, मैं तुहानूं गल करा कि वायर का क्रोसैक्शन दसो, तुसीं की दसोगे वायर का क्रोसैक्शन? तुसीं कहोगे कि सर ये सिलेंडर, ये सर्कुलर फॉर्म च, ये सिलेंडर की फॉर्म के विच, ठीक है जी। सो क्रोसैक्शन एरिया जिदा हुण आपां इत्थे गल करांगे, एक वायर हुंदी है थिक, एक वायर हुंदी है थिन वायर, ठीक है जी। हुण दोनों का क्रोसैक्शन एरिया डिफर करेगा, वेरी करेगा। हुण इत्थे गल हो रही आ इनवर्सली प्रोपोर्शनल, इनवर्स रेजिस्टेंस की वैल्यू कदों वधूगी घटूगी? कहिंदा रेजिस्टेंस की वैल्यू उदों वधूगी जदों एरिया क्रोसैक्शन की आ घटूगा, तो रेजिस्टेंस की वैल्यू उदों घटूगी जदों एरिया क्रोसैक्शन की आ वधूगा। कहने का मतलब ये आ, जिहड़ी वायर थिक होगी, मोटी होगी, ठीक है जी, उहदे विच रेजिस्टेंस की वैल्यू घट आऊगी, ठीक है, उहदे विच रेजिस्टेंस की वैल्यू घट आऊगी। जिहड़ी क्रोसैक्शन एरिया थिन होगा उहदे विच रेजिस्टेंस की वैल्यू वध आऊगी, ठीक है जी। सो ये भी आपां कैलकुलेट करके देख सकते हैं विद द हेल्प ऑफ मल्टीमीटर, ठीक है जी। रेजिस्टेंस वैल्यू वधदी कि घट नहीं, घटती घट रही है, ठीक है जी, आप देख सकते हैं, ठीक है। सो ये सैकेंड लॉ ये कहता पाया है, सो इनवर्सली प्रोपोर्शन लॉ, ठीक है जी। रेजिस्टेंस की वैल्यू जो वधूगी, ठीक है जी, ऑटोमैटिकली तुहानू पता लग जाना कि उहदा जिहड़ा एरिया है वह क्रोसैक्शन आ वह ज़्यादा आ, जे वधदा आ तां घट आ, ते जे घटदी है रेजिस्टेंस की वैल्यू तां एरिया ऑफ क्रोसैक्शन ज़्यादा, ठीक है जी। सो नैक्सट पॉइंट इज इट डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ मटीरियल। ये नेचर ऑफ मटीरियल के ऊपर डिपेंड करती है। हुण मटीरियल, हुण आपां गल करदे पए कोपर की, कोपर के विच वैल्यू कुछ होर आऊगी रेजिस्टेंस की, ठीक है जी। जे इदे मैं गल करा कुछ होर किसी मटीरियल की, नेचर ऑफ मटीरियल मतलब मटीरियल के उत्ते ही डिपेंड करती आ,
कि वैल्यू किन्नी वधूगी किन्नी घटूगी। ठीक है जी, जे मैं गल करा होर कोई मटीरियल की गल करा, एल्यूमीनियम की गल करा, ठीक है जी, एल्यूमीनियम दे विच कुछ होर रिजल्ट शो करेगा, रजिस्टेंस सेम नहीं होगी। ठीक है जी, रजिस्टेंस चेंज होगी। ठीक है, सो आप पहला हुणी आपां अगे भी अगे टॉपिक पढ़ांगे स्पैसीफिक रजिस्टेंस, उत्थे तुहानूं पता लगेगा स्पैसीफिक रजिस्टेंस की हुंदी आ। ठीक है जी, हर एक मटीरियल की अपनी अपनी रजिस्टेंस हुंदी आ। ठीक है जी, सो इस करके की आ, उहदे नेचर ते भी डिपेंड करदी किहड़ा मटीरियल इस्तेमाल किया, कोपर किया, एल्यूमीनियम किया आ। ठीक है जी, सो किहड़ा मटीरियल इस्तेमाल कर रहे उहदे उपर भी डिपेंड करदा आ। नैक्सट इज डिपेंड्स अपॉन द टैंपरेचर ऑफ द वायर, टैंपरेचर ऑफ द वायर। हाँ जी, हुण की आ एनवायरमेंट दे विच टैंपरेचर कभी वध रहा है तो कभी घट रहा है। ठीक है जी, सो उहदा इफेक्ट भी उस वायर के उपर पै रहा है। ठीक है, हुण रजिस्टेंस की वैल्यू आ जिहड़ी, रजिस्टेंस की वैल्यू आ उह टैंपरेचर दे नाल वेरी करती आ। ठीक है जी, जे मैं गल करा मैटल की, ठीक है, जे टैंपरेचर वधदा आ, ठीक है, तो मैटल दे विच रजिस्टेंस की वैल्यू भी इनक्रीज़ होंदी है। पर जे मैं यही गल करा सैमीकंडक्टर, सैमीकंडक्टर डिवाइसेस उहदे विच उल्टा चलता आ, उहदे विच की हुंदा है जे टैंपरेचर वधदा आ, ठीक है, तो करंट की वैल्यू घटदी आ, जे टैंपरेचर घटदा तो करंट की वैल्यू वधदी, उह च उल्टा चलता है। तो मैटल दी टर्म्स दे विच मैं यह कह सकदा कि रजिस्टेंस की वैल्यू वधूगी, ठीक है, टैंपरेचर जो वधूगा, जो घटूगी जो टैंपरेचर घटूगा। ठीक है जी, सो इस तरीके नाल ये टैंपरेचर के उपर भी डिपेंड करता है। ठीक है, सो टैंपरेचर तो नेचर ऑफ मटीरियल, ठीक है, ये दोनों के उपर भी डिपेंड करता है, रजिस्टेंस की वैल्यू की आऊगी, वध आऊगी घट आऊगी, ये उपर डिपेंड करेगा। ठीक है, सो मैथामैटिकली जो मैं लिखा, मैथामैटिकली जो मैं सब कुछ समेट लवा कि लेंथ भी लै लवा, एरिया भी लै लवा, डायरैक्टली प्रोपोर्शन का साइन हटा देव, तो एक चीज़ मैंने मिलती है, उन्होंने आप कहने, इतने मैं दोबारा तो लिखता, उन्होंने आप कहने आर इज इक्वल टू, इतने मैं रो लिखा है, पर रो नू लिखना किदा है वो आप इतने स्पेसीफाई करते हैं, इनू कहें रो, रो एल अपॉन ए। ठीक है जी, एल की है लेंथ, ए की है एरिया ऑफ सैक्शन, रो की है ताड़ी कॉन्सटेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, तो कॉन्सटेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी आप कि ਉਹ ਇਹਦਾ ਅਦਰ ਨੇਮ ਕੀ ਆ, ਕੋਸਟਲ ਪ੍ਰੋਪੋਰਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਦਾ ਅਦਰ ਨੇਮ ਕੀ ਆ, ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਰਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਨਾਮ ਕਿਉਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਆ, ਠੀਕ ਆ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਅਗਲੇ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਝਾਂਗੇ। ਸੋ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਥਿਊਰੀ ਹੋਈ ਤੁਸੀਂ ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਊਰੀ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਅੱਜ ਦੇ ਲਈ ਇੰਨਾ।